एक पत्थर लीजिए और उस पत्थर से किसी जानवर, कुत्ते या बिल्ली को मारिए। आप देखेंगे कि वह जानवर डरकर भाग जाएगा। अब आप वही पत्थर फिर लीजिए और एक मधुमक्खी के छत्ते पर मारिए और देखिए मधुमक्खियां आपका कैसे स्वागत करती हैं। पत्थर वही है, मारने वाले भी आप ही हैं। जानवर भाग गया क्योंकि वह अकेला था और मधुमक्खियां हावी हो गई क्योंकि वह समूह में थी। हमारी सामाजिक ताकत सिर्फ एकता में ही है। यदि संभव हो तो समूह में रहिए, संयुक्त रहिए, संगठित रहिए, एक दूसरे के हित में सहभागी बनिए।